हर सपना महंगा नहीं होता। कभी कभी बस हौसले और मेहनत की जरूरत होती है। ये कहानी है एक लड़के की जिसके हाथों में लकड़ी थी और दिल में कुछ बन जाने का जुनून। सीखना आसान नहीं था। गलतियां हुई, हाथ छिल गए, थकान ने कई बार रोकना चाहा, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने लकड़ी के हर टुकड़े में अपना सपना तराशा, हर दिन कुछ नया सीखा और धीरे धीरे उसका काम बोलने लगा। जो कल सिर्फ सीख रहा था, आज वही अपनी पहचान बना चुका था। उसकी मेहनत रंग लाई और लकड़ी का काम ही उसकी कामयाबी बन गया। याद रखो, डिग्री सिर्फ कागज होती है, असल ताकत हुनर में होती है। मेहनत करो, क्योंकि सच्चा हुनर तकदीर बदल देता है।